बन के रेडी हो गया छान कर। फाइनल लुक इसकी ये है। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो चीनी को स्किप कर दें, बगैर चीनी के बनाएं और दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करें, आपका वज़न कम हो जाएगा। और अगर ऐसे पीना चाहते हैं तो फिर चीनी डाल सकते हैं। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। थैंक्स फॉर माई चैनल। आज हम बना रहे लेमन ग्रास का कहवा, जो इस पीने से इससे मोटापा कम होता है, वज़न कम होता है। सबसे पहले हम फ्लेम ऑन करेंगे। देशकी में हमने पानी रख दिया था 3 से 4 कप। अभी हम इसमें लेमन ग्रास डालेंगे काट के। इसको उबलने तक छोड़ देंगे। जब इसका कलर निकल जाएगा फिर हम इसमें चीनी डालेंगे। पानी अब हमारा उबल गया, इसमें हमने चीनी के 5 से 6 चम्मच डाल दें। 5 चम्मच डाल दें। अगर आपने वज़न कम करना है तो इसको चीनी स्किप कर दें, चीनी ना डालें। तो अगर ऐसे शौकिया पीना चाहते हैं तो 4 से 5 चम्मच डाल दें। अब इसका फ्लेम बंद कर देंगे, इसको छान लेंगे। बन के रेडी हो गया छान कर। फाइनल लुक इसकी ये है। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो चीनी को स्किप कर दें, बगैर चीनी के बनाएं और दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करें, आपका वज़न कम हो जाएगा। और अगर ऐसे पीना चाहते हैं तो फिर चीनी डाल सकते हैं। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।